Assalamualaikum, my little scientist. How are you all? Hope that you all are fine and safe at your home and taking good care of yourself. So, I was thinking that we have completed our 3 chapter and I feel like you might getting little bored because from the day 1 till now we are just doing the written work, gaining the concept. There should be something more interesting, right? So I have read your mind and I thought that I should do some practical or some experiment that will be that you will like it and you can do at your home. So our first experiment is blow the balloon without blowing it. What does that mean? आपने इस balloon को blow करना है खुद से blow किए बगैर. So can you do it? If you said no, then I'm going to do it in front of you and then you have to do it and make a video and send it to me. इस एक्सपेरिमेंट को करने के लिए आपको क्या चीज़ें चाहिए? यू नीड अ बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर. ये आपके घर में अवेलेबल होगा. यू कैन टेक द हेल्प फ्रॉम योर मामा. आपने खुद से नहीं करना. प्लीज़ यू हैव टू टेक द हेल्प ऑफ योर एल्डर सिबलिंग्स. आपने अपने किसी की बड़े की हेल्प लेनी है. यू नीड बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा. देन यू नीड अ विनेगर. दिस मस्ट बी अवेलेबल एट योर होम. आपको ये चाहिए, विनेगर चाहिए. और क्या चाहिए आपको? यू नीड अ बलून. ओके, what you have to do is aapne is vinegar ki bottle ke andar see the quantity. I don't know you are able to see it or not. isme thoda sa maine vinegar dala hai. ab is vinegar mein I am going to add the baking powder aur uske baad main isme ye balloon lagaungi aur abhi aap dekho. wait a second, let me just open it. I'm just opening the cap. I have opened the cap. And if I just tie this balloon over it, that I'm going to do it. मैंने इसके ऊपर balloon tie कर दिया but इसमें कोई भी balloon blow होता हुआ नज़र नहीं आ रहा. ठीक है, अब मैं इसको क्या करूँगी? I will take it off. इस balloon के अंदर I'm going to fill the baking soda powder. Okay? Okay, and I want to show that I have filled this balloon with the baking soda. आपको यहाँ से नज़र आ रहा होगा. Yes, you can take the help of a spoon और आप उससे इसमें add कर सकते हो baking soda. You have to add the quantity like this. इतनी आपने quantity add करनी है. अब हम इसको यहाँ पे tie करेंगे इसके साथ ऐसे ऊपर cover करेंगे. Because I'm making this video all alone, so I have to do it. I can't show it to you. बट मैं आपको बताती हूँ कि आपने इसको कैसे टाई करना है. इस चीज़ को आपने बॉटल के ऊपर लगाना है लाइक दिस. ठीक है, अब देखें मैंने इसको बॉटल के ऊपर लगा दिया. व्हाट आई एम गोइंग टू डू विद द काउंट डाउन जो आपने करना है टिल 3 हम इस बेकिंग पाउडर को इसके अंदर डालेंगे. ओ 1 2 3 एंड हियर वी गो. ओ माय गॉड, वाओ, इजंट इट्स अमेजिंग. Well done. This is so interesting. Are you liking it or not? I really enjoy it and I miss you a lot because जब इस तरह के experiments करते हैं the sound that you people make is just awesome. So my little scientist, you can also do it at your home with the simple ingredients that are baking soda, vinegar with the small quantity and the balloon. What you all have to do is आपने विनेगर में बेकिंग सोडा ऐड करना है और ऐड करने का तरीका क्या है कि आप बलून के अंदर डालो. वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है. अगर आप इसको डायरेक्ट विनेगर में डालोगे तो सारी गैस जो है वो बाहर निकल जाएगी और बलून शायद ब्लो नहीं करेगा. तो बेस्ट आइडिया ये है कि आप बलून में डालो और उसके बाद इसको इसके अंदर डालो और ये देखें हमारा चैलेंज कंप्लीट हो गया है. चैलेंज था दैट ब्लो द बलून विदाउट ब्लोइंग इट. हमने खुद इसको ब्लो नहीं किया. दिस हैपन विद अ केमिकल रिएक्शन. अब ये विनेगर एक केमिकल है जिसको हम अपने घर में यूज़ करते हैं, फूड मटेरियल में जो भी कुकिंग होती है उसमें यूज़ करते हैं और बेकिंग के लिए बेकिंग पाउडर यूज़ करते हैं. दैट इज़ ऑल्सो अ काइंड ऑफ केमिकल. ये बहुत ज़्यादा डेंजरस केमिकल्स नहीं है इसलिए हम इनको एक्सपेरिमेंट के लिए घर में भी यूज़ करते हैं. When we mix the vinegar or the baking soda together, उसमें से एक गैस रिलीज होती है. अब उस गैस को बाहर जाने के लिए तो रास्ता नहीं मिलता, तो दैट इज़ ऑल कलेक्टेड इन दिस बलून. वो इस बलून में कलेक्ट हो चुकी हुई है. ठीक है,
So this was the, this was the experiment. I hope you all have liked it. If yes, then you have to give a big thumbs up to the video and also comment that yes, you are liking such experiment and you want me to do more like this. और एक और बात, आपने अपने पेरेंट्स के साथ, अपनी मामा या बाबा के साथ या फिर अपने बहन भाइयों के साथ ये वाला एक्सपेरिमेंट घर में परफॉर्म करना है और उनसे कहना है कि वो आपकी एक छोटी सी वीडियो बनाएं एंड देन यू हैव टू शेयर इन द व्हाट्सएप ग्रुप ऑफ क्लास 2. सो आई एम वेटिंग फॉर ऑल ऑफ यू टू सेंड मी द वीडियोज और ये पता चलेगा कि हाउ मेनी ऑफ यू आर लाइकिंग द साइंस सब्जेक्ट एंड हाउ मेनी ऑफ यू आर इंटरेस्टिंग इन डूइंग सच एक्सपेरिमेंट. सो ऑल द वेरी बेस्ट माई लिटिल साइंटिस्ट. आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड फॉर योर एक्सपेरिमेंट्स एंड फॉर योर वीडियोज टू सेंड ऑन द गूगल क्लासरूम, नॉट ऑन द गूगल क्लासरूम बट इन द व्हाट्सएप ग्रुप ऑफ क्लास 2. सो हैव अ गुड टाइम, सी यू इन द नेक्स्ट क्लास विद द न्यू वीडियो एंड विद द न्यू एक्सपेरिमेंट. अल्लाह हाफिज़.